चलिए दोस्तों, मैं आपको ये बता रहा हूँ, मेरा ये देखिए पालक और धनिया मैंने लगाया था यहाँ पे। पालक मेरा देखिए धूप के कारण से थोड़ा सा ये महुला रहा है। इसको जो है हम लोग दूसरी तरफ रख देते हैं। इस तरफ ज़्यादा धूप लगने के कारण से ये महुला रहा है। ये 4 पेड़ है इधर और 2 पेड़ है इधर। ये देखिए कितने अच्छे पालक हुए हैं मेरे। चलिए इसको उधर शिफ्ट करते हैं और आपको दिखाते हैं। इसको हम लोगों ने यहाँ शिफ्ट कर दिया है। उसको पानी दे देते हैं। और आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करें।